अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माशाल्लाह से आज ऐसी लाट दिखा रहे हैं पाकिस्तान में हर एक शहर में चलने वाली ब्रीड। माशाल्लाह मारखोर ब्रीड लेकर हैं अल्हम्दुलिल्लाह से 6 बकरियां 1 बकरा अल्हम्दुलिल्लाह से। भाई आपने कीमत हमारी सुननी है, कीमत जो देंगे ना कोई भी फार्म वाला आपको कीमत नहीं देगा अल्हम्दुलिल्लाह से। ब्लैक मारखोर में लेकर हैं भाई, ब्लैक मारखोर किसी फार्म वाले के पास नहीं होगी। इब्राहिम गोट फार्म पे आप दोस्तों को दिखा रहे हैं माशाल्लाह से। कार्गो सर्विस भाई पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है, जो भी जहां से ऑर्डर करेगा इंशाल्लाह ताला ये उस शहर में कार्गो कर देंगे। माशाल्लाह चीजें चेक कर लें, नयाब हीरे लेकर हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। भाई आप दोस्तों ने कीमत जरूर सुननी है, हमारी कीमत जो देंगे ना बिल्कुल ही मुनासिब होगी। भाई इंशाल्लाह ताला आपका दिल खुश होगा, जो रेट देंगे बिल्कुल ही मुनासिब रेट है। भाई ये चेक कर सकते हैं आप, लाट पहले चेक कर लें, चला फिरा के भी आप दोस्तों को दिखा देंगे। भाई आप वीडियो कॉल करें, वीडियो कॉल पे जानवर देखें, बंदे को देखें, ऐसे आप किसी को ना पेमेंट भेजें। भाई अल्हम्दुलिल्लाह से चीज जो दिखा रहे हैं नयाब हीरे दिखा रहे हैं, मार्क और ब्लैक में माशाल्लाह। कार्गो सर्विस पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। भाई इब्राहिम गोट फार्म डेरा गाजी खान। मेरा राब्ता नंबर भी लिख लें 0317 026 70 70, कॉल नंबर भी है, व्हाट्सएप नंबर भी है। आप दोस्तों को माशाल्लाह नयाब हीरे निकाल के दिखाया माशाल्लाह से। 6 बकरियां 1 बकरा 1,90,000 की लाट है। भाई जो रेट मैंने दिया है 1,90,000, कोई भी फार्म वाला आपको रेट नहीं देगा। अभी चलते हैं एक एक जानवर चेक कराते हैं, आप दोस्तों को चला फिरा के भी दिखाते हैं। भाई आपने लेना है ना अभी राब्ता कर ले, राब्ता नंबर लिख लें 0317 026 70 70, कॉल नंबर भी है, व्हाट्सएप नंबर भी है। माशाल्लाह भाई ये सर्दी गर्मी बर्दाश्त करने वाली ब्रीड है, मार्क और ब्रीड माशाल्लाह। ब्रेक इस तरह की चीजें नहीं मिलती भाई, एक एक दो दो दाना लेकर आते हैं। ये 7 का सेट बनाया है हमने, एक ब्रीडर है, 6 बकरियां हैं। नंबर 1 पे आप दोस्तों को माशाल्लाह बकरा चेक कर लें। भाई बकरा देखें, सींग चेक कर लें, खूबसूरती देखें आप दोस्त माशाल्लाह। नंबर 1 पे ये आ गया, बकरा चेक कर लें आप। नंबर 2 पे माशाल्लाह फीमेल चेक कर लें, बकरी अल्हम्दुलिल्लाह से ये चेक कर लें आप, खूबसूरत चीज है भाई। नंबर 3 पे माशाल्लाह कलर चेक कर लें, खूबसूरती देंगे भाई। ब्लैक टापरी बहुत ही कम मिलती है भाई, ये चेक कर लें आप। नंबर 4 पे आ रही है माशाल्लाह, ये चेक कर लें आप भाई माशाल्लाह, चीज देके क्वालिटी चेक कर लें आप। नंबर 5 पे ये चेक कर लें भाई, एक से बढ़कर एक चीज दिखाई आप दोस्तों को। नंबर 6 वाली माशाल्लाह ये चेक कर लें भाई, इनकी उम्र जो है ना 8 से 9 महीने उम्र है माशाल्लाह इनकी। नंबर 7 वाली माशाल्लाह चेक कर लें, आपको एक से बढ़कर एक चीज दिखाई अल्हम्दुलिल्लाह से चेक। अभी माशाल्लाह चला फिरा के आपको दिखा रहे हैं, ये चेक कर सकते हैं। कार्गो सर्विस भाई पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। इब्राहिम गोट फार्म डेरा गाजी खान, ये चेक कर सकते हैं आप दोस्त माशाल्लाह। भाई ये चीजें चेक कर लें, खूबसूरती देखें भाई। जिस भाई का पहले टोकन आएगा अल्हम्दुलिल्लाह से ये उसके लिए रोक लेंगे। भाई आप खुद आना चाहते हैं वेलकम, आ सकते हैं आप, डेरा गाजी खान लोकेशन है हमारी। और कार्गो मंगवाना चाहते हैं, कार्गो का तरीका ये है, पहले पेमेंट बैंक अकाउंट में आप दोस्तों को करानी होगी, इधर से भाई कार्गो कर देंगे। चीजें देखें माशाल्लाह, क्वालिटी चेक कर लें भाई, ये देखें माशाल्लाह, ये देखें माशाल्लाह से भाई, ये चीजें देखें क्वालिटी चेक कर लें। 7 जानवर 1,90,000 भाई, कोई भी फार्म वाला आपको रेट नहीं देगा भाई, ये जो मैंने रेट दिया आपको।